वालेकुम नाज़रीन मैं सैदा ज़ाहिर आबिदी आपके खिदमत में एक और पोस्ट लेकर हाज़िर हुई हूँ छोटा सानवान है ईसार। उनवान तो छोटा सा है लेकिन इसके माने बहुत बड़े हैं और ईसार का जो जज्बा होता है ईसार का दरख्त होता है वो दिल के अंदर परवरिश पाता है तब इंसान इशार करने के काबिल होता है और ये अल्लाह आलमीन का कुरान पाक में फ़रमान है कि इंसान जैसा चाहता है हम उसको वैसा बना देते हैं इशार होता क्या है अपनी ज़रूरत पर दूसरे की ज़रूरत को तरजीह देना यानी सक्रीफाइस करना और ख्याल करना अब मैं एक छोटा सा किस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक में पेश आने वाला आपको इशार का किस्सा सुनाती हूँ एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़िदमत में आया और उसने कहा कि रसूल अल्लाह मैं गरीब हूँ और मेरे अहल ज़्यादा हैं और मेरे पड़ोस में जो घर है उसमें खजूर का दरख्त लगा हुआ है जब खजूरें खजूरों का उनकी फसल पकती है तो उसकी शाखें जो मेरी तरफ़ आई हुई हैं उसमें से फल गिरते हैं तो वो शख़्स लेने आ जाता है और मेरे बच्चों ने जो उठाए हुए होते हैं हाथ में खजूर के खोशे वो भी उनसे छीन लेता है यहाँ तक कि अगर उन्होंने मुंह में डाल लिया हो तो वो भी निकाल लेता है जनाब रसूल ख़ुदा हज़रत मोहम्मद सल्ला वसम कुर्बान जाऊँ आपके नाम नामी के आपने तलब फ़रमाया उस शख़्स को जो हद दर्ज बखील था आपने फ़रमाया कि क्या तुम जन्नत के बदले जन्नत के बाग के बदले अपना खजूर का दरख्त मुझे दे दोगे उसने कहा नहीं मेरा दरख़्त है मैं क्यों दूंगा वहीं एक सहाबिये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ रखते थे उनका नाम था अबू दह दाह उन्होंने कहा कि मैं दुनिया के दरख्त तुमको देता हूँ तुम उसके बदले में ये दरख्त मुझे दे दो अब देखिए दरख्त तो वहीं रहेगा बखील शख़्स के घर में लेकिन उसका फल जो उतरेगा वो जाएगा फिर पड़ोस में जो जो शिकायत कर रहा है कि मैं गरीब हूँ जब उस च, जब साहबी रसूल सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम ने कहा कि मैं दुनिया में दुनिया के दरख्तों के बदले में जन्नत का छोड़ दो तो तुम्हारा दिल नहीं चाह रहा है जन्नत के पेड़ लेने का तो दुनिया के ले लो तो उसने कहा हाँ ठीक है मैं ले लूँगा तो उस साहबी के पास आ, एक बाग था जो चालीस दरख्तों का था उन्होंने वो चालीस दरख्तों का बाग उसको दिया और वो खजूर का दरख्त उसके नाम किया अहलोल वाले शख्स के नाम बाकायदा इसकी दस्तावेज़ लिखी गई तो ये है कि अगर वो शख़्स थोड़ा सा इशार करता बच्चों के लिए बल्कि जब फल उतरता तो खुद ब खुद जा के दे के आता कि ये तुम्हारा हक़ है लेकिन वहाँ बखालत की इंतहा थी उसके दिल में बुखल का पौधा परवरिश पाया हुआ था इधर सहाबिया रसूल सल्ला वसलम के दिल में इसार का पौधा परवरिश पाया हुआ था दोनों का फ़र्क देखिए एक एक का रास्ता जन्नत है एक का रास्ता बहरहाल अगर जानना नहीं है तो कुछ तो अल्लाह ताली की तरफ से सज़ा उसकी मुकर होगी तो ये है ईसार ने नेशार किया के कि चालीस दरख्त उसको दे के और उससे खजूर का दरख्त लिया और अहलोयाल वाले शख्स के नाम कर दिया अब दूसरा ईसार का वाक़ मैं आपको बताऊँ ये तारीख़ के सफ़ात पे वो वाक़ है एक तो इसका जिक्र पुराने पाक में भी है और दूसरे ये कि हम बहसीत एक मुसलमान के इस पर ईमान रखते हैं कि यह वाक़ पेश आया हजरत मदीना कुार मक् के बहुत तंग करने के के सबब जब हजूर पाक सल्वलम ने फ़ैसला किया मदीन हिजरत कर जाने का तब आपके सामने एक ज़िम्मेदारी थी कि आपको अमानतें लौटानी थी अहिल शहर की आप अमानतदार भी तो थे ना और दूसरी चीज़ ये कि छुप के निकलना था ताकि दुश्मनों को पता ना चले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि उन लोगों ने बिल्कुल आखिरी हद पे फ़ैसला कर लिया था कि वो आपके ख़ुदा न खास्ता जान ले लेंगे आप अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तन को अपने साथ लिया और थोड़ा सा क़ा पहले ले जा रही हूँ पहले आपने हजरत अली सलाम को बुलाया और फरमाया कि अली आज की रात तुम मेरे बिस्तर पे सो जाओ मेरी हरी चादर ओढ़ के हजरत अली सलाम ने फ़रमाया कि अगर मेरे सो जाने से आपकी जान बच जाती है तो मैं हाज़िर हूँ उधर आसमान पर अल्लाह ताला ने अपने दो मकरब बंदों को फरिश्तों को बुलाया और कहा कि आज की रात क्या कोई तुम दोनों में से कोई है जो इशार करे और रसूल के बिस्तर पे सो जाए दोनों फरिश्तों ने इनकार कर दिया दो में से कोई भी तैयार नहीं हुआ अल्लाह का मक़र अल्लाह के मकरब फरिश्ते नहीं तैयार हुए और फर्श ज़मीं पर अली तैयार हो गए कि हाँ मैं आपके मसहरी पर सोऊंगा। जनाब रसूल खुदा वसल्लम ने अली से फरमाया कि अमानतें लौटा दा और मेरे अयाल को लेकर मेरे अहर को लेकर मदीने आ जाना। मौला अली सो गए बिस्तर पर ऊपर आसमान पे हुक्म दिया परवरदिगार आलम ने कि जाओ उन्हीं दोनों मकरिफ फरिश्तों को जाओ एक सराहाने खड़ा रहे दूसरा पातीने खड़ा रहे अली के जब तक वो सोते रहे उनकी हिफाजत करो और इस तरह से वो रात बसर हुई मौलाई कायनात फरमाते हैं कि उस रात मैं इतनी मीठी नींद सोया कि शायद अपनी जिंदगी में कभी नहीं सोया था अब रात गुज़र के जब सुबह हुई और नबी करीम अलैहि वसल्लम को तमाम रात महासरे में रखा उन्होंने घर को बैतुलशरफ़ को और के उठें तो फिर उनको ख़ुदा न खास्तः शहीद कर दें लेकिन उनके तो सारे मंसूबे फ़ेल हो गए अल्लाह ताला ने कर दिया नबी करीम अलैहि वसल्लम तो इब्तदाई रात में ही उनके सूरह यासीन की एक आपने तिलावत की मिट्टी पे दम की और उनकी तरफ पढ़ के उस मट्टी पे दम करके और उनकी तरफ़ फेंक दी जो रवायत मैंने सुनी और पढ़ी और दूसरी चीज़ ये कि आयत पढ़ के दम कर दी ये भी रवायत है और इस तरह से वो दुश्मनों की नज़रों से बच के तशरीफ़ ले गए मदीने की जानब अभी मदीने की जानब नहीं अभी तो वो गार सौर का वाक़ पेश आना है ना अब देखिए कि सुबह हुई सुबह होने पर कुफ़ात ने कहा मोहम्मद कहाँ है जब बिस्तर पे आके देखा कि नबी करीम नहीं है ये तो अली मौला सोए हुए हैं तो कहा कहाँ है तो कहा क्या मेरे हवाले करके गए थे तो मौला अली फरमाते हैं